Good afternoon to all the members present here in this auditorium. I feel it most privileged to be associated myself with this two-day seminar in the eve of the coming birthday of Maulana Azad, who is a great educationist and a first-generation freedom fighter. And he has a lot of faith in his Islam, and equally having the same faith in United Nation. He's a great nationalist. And that was probably made him to become, was the youngest president of National Congress. Before independence, he has done a lot for unification of the differences between the two groups of people, Muslims and Indians, and he visualized a united nation, but he could not succeed in that. But still, he was invited to be the first education minister of free India. And you know pretty well, probably most of the students of B.Ed. and M.Ed. might have studied the historical development of Indian education under the British regime, and after getting the independence, how the system of education has undergone many changes. And naturally, when British system of education was in vogue, when we got our independence in 1947, we want to bring changes in the system of education suited to our needs and requirements. And immediately after taking over charge as Minister of Education, he convinced the government to appoint a committee to review the situation of higher education in our country. And Professor Radhakrishnan was appointed as the chairman for University Education Commission when Azad was the Minister of Education. And naturally, they have studied the situation and they want to replace the national, foreign nationals who are in the key positions of all administrative stages. That's why we want to develop our own manpower. So we have to revitalize our system of education, higher education, to produce suitable persons to hold the key positions in the administration. And that's why Radhakrishnan, quality improvement in our school education, we can't bring changes, and vital changes in higher education and improve the quality of higher education. And immediately in 1951, when first five-year plan was commenced in our country, Mudaliar Commission was appointed to review the situation of school education, secondary education, which is called Secondary Education Commission. And they have recommended for higher secondary education 12 plus 3 system of education. I am the product of 12 plus 3 system of education. I didn't have this 10th class exam or 11th class exam. I had only state exam after completion of 12 years of schooling. I am the product of multi-purpose education recommended by Mudaliar Commission. And I am actually the product of Azad's ministry, because I born along with our independence in 1947. So Azad became the education minister, and naturally I am the product of the educational system visualized and introduced in our country by Maulana Azad. So in that way, and because being in the faculty of education, and historical development of educational changes that have been undertaken in our country have been studied by me, as observed by me, and usually I used to share with my students for over 35 years in my career about the contributions made by the great educationist and nationalist, basically. And the system of education under the British regime should be totally changed. It can't be changed overnight in the vast country. So slowly, they have introduced so many changes and policies. And even now, we are looking for modern education. Modernization is a continuous process. And modern, it has been pointed out in our title itself, the architect of modern India. Modern education is basically required for any change. All changes in all sectors of education can be possible only by bringing change in the system of education. What kind of citizens that we are going to develop through the system of education, that is going to have maximum effect on changes on the other sectors of the economy.
whether it is transport section or communication sector or agricultural sector, industrial sector, every sector requires manpower, and what kind of manpower we have to produce through the system of education. So that has been visualized, and slowly the change has been come. And as I already told you, the University Education Commission, the Mudaliar Education Commission was appointed by Azad, and UGC came into existence, NCERT was established, and the Asia Specific Institute of Planning and Development has been slowly turned into NEPA, National Educational Planning and Administration, and now it is National University of Educational Planning and Administration, NEUPA. So all these things are because of the vision of the great person that is Azad. And we have Teachers Day, the birthday of our Sarvepalli Radhakrishnan, Children's Day, the Nehru's birthday, and both put together, the Education Day has been in the name of Azad. It is a great achievement. And these are the 3 days which we are celebrating in the field of education, being partners of education, whether receivers or givers, whatever it is. The receivers are children, Children's Day, and givers are teachers, Teachers' Day. And put together, the Education Day is in the name of Azad's birthday, which we are going to celebrate on 11th November. So it's a great person, and we have to remember him, and we have to inculcate the style of life that he led. That is more important for all of us. With these introductory remarks, I now request, and I welcome all the three participants. Great people are there, and their topics are also very interesting. And I am not proficient in Urdu. You have to apologize me. And you have to accept me if at all I interact. And the style of conducting this session would be, one person will present the gist of our important key points of his paper, not the total paper will be read here. They present the key points, and immediately for 5 to 10 minutes there will be interactive session on that paper presentation. So in that way, if we spend 15 minutes on each one of these three, 10 minutes or 7 to 8 minutes presentation, 7 to 8 minutes for interaction. Even if you complete all the three presenters, probably we may require 45 to 50 minutes. By that time it is 4:15 or so, am I right? Yeah, 4:30, not even, so even if we take 15 minutes for each presenter and interaction put together, we will be crossing 5 o'clock, and that means we will be completing the session at least by 5:15. So I now request the first presenter to present important points that he wants to in science, scientific, and technological education. Professor is here, a physics professor who has, it has been introduced, he has written a book which is being used as a textbook for master's course in this university. So a great personality, and I am really privileged to be the chairperson of this particular session, where experts are really going to present their views on Maulana's contributions as educationist. I now invite Professor Wahab to present his paper. And again, I request the presenters to make their presentation brief, and let there be more time for the interaction. If it is one way, they will be sleeping, I think. So let there be, their minds should come along with you. So try to take them along with you. Thank you. Chairperson of this session, as he has advised to give some points, because if at early stage, even one day before, I would have been told this, then it would be very, what you call, interesting for the audience also, because I have written in concise manner. So please permit me to present the concise paper, the whole paper, for 15 minutes, sir. Yes, sir. Only 15 minutes.
सितंबर 1946 ईस्वी में जब मुल्क में उबरी हुकूमत कायम हुई तो मौलाना आज़ाद वजारत में शामिल नहीं थे। 15 जनवरी 1947 ईस्वी को पंडित नेहरू के इसरार पर वो वज़ीर तालीम की हैसियत से वजारत में शामिल हुए। बाद में साइंस और कल्चर की जायद जिम्मेदारी भी उनके सुपुर्द की गई। 1952 के पहले आम इंतखाबात में मौलाना आज़ाद रामपुर से एमपी चुने गए और उन्हें आज़ाद हिंदुस्तान की नई हुकूमत में वज़ीर तालीम कुदरती वसाइल और साइंसी तहकीकात के कलमदान सौंपे गए। 1957 के दूसरे आम इंतखाबात में मौलाना आज़ाद गुड़गांव हरियाणा से एमपी मुंतखब हुए और तालीम और साइंसी तहकीकात की वजारत पर 22 फरवरी 1958 ईस्वी को अपनी वफात तक बरकरार रहे। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की 11 साला दौरे वजारत हिंदुस्तान के तालीम इरतखा की तारीख के अलावा साइंस और टेक्नोलॉजी की तरक्की में नहायत अहमियत रखती है। नेशनल काउंसिल फॉर टेक्निकल एजुकेशन की तंजीम जदीद, यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन, इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल साइंस मेडिकल रिसर्च, इंडियन काउंसिल ऑफ एग्रीकल्चर रिसर्च और इंडियन काउंसिल ऑफ साइंस रिसर्च का क्याम, काउंसिल फॉर साइंटिफिक एंड इंडस्ट्रियल रिसर्च CSIR को पूरा असर बनाना और उसके तहत साइंसी तहकीकात के कौमी इदारों का क्याम, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस बेंगलुरु की तेज़ी के साथ तरक्की जैसे अहम उमूर मौलाना आज़ाद के साइंस विजन का ही नतीजा हैं। इसी दौर में इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस ने साइंस और टेक्नोलॉजी की आला तालीम और तहकीक के एक मरकज़ की हैसियत अख्तियार की। इस इदारे में हवाबाजी से मुतालिक, एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग, इंटरनल कम्बशन इंजीनियरिंग, खाम दांतों को साफ करने से मुतालिक मेटलर्जी और कीमियाई अशिया से मुतालिक केमिकल इंजीनियरिंग पर ख़ास तौर पर तवज्जो दी गई। हाई वोल्टेज इंजीनियरिंग और पावर इंजीनियरिंग के शोबे भी यहाँ कायम किए गए। मौलाना आज़ाद ने आज़ादी से कबल उर्दू वालों में साइंसी फिक्र व नज़र को आम करने, उन्हें तवहम परस्ती से छुटकारा दिलाने, साइंस की तालीम के उसूल की तरगीब देने और साइंसी उलूम को फ़रोग अता करने के लिए खिदमात अंजाम दी। उनमें बेशतर उमूर की अमली तौर पर अंजामदेही के लिए वजारत तालीम और साइंसी तहकीकात के कलमदान उनके लिए बहुत माविन साबित हुए। इस तरह मौलाना आज़ाद ने मुल्क में इब्तदाई तालीम से लेकर आला तालीम तक साइंस और प्रोफेशनल कोर्सेज के लिए टेक्नोलॉजी की तालीम के हुसूल का एहतमाम किया। साइंसी तहकीकात और टेक्नोलॉजी के फ़रोग के लिए दरकार प्रोग्राम और मंसूबे बनाए और उन्हें तकमील को पहुँचाने के लिए साइंसी सनती तहकीकी व तरबियती इदारों का क़याम अमल में लाया, जिनमें इंफ्रास्ट्रक्चर और दीगर सहूलतों की फ्राहमी को अव्वलिन फोकियत हासिल रही। 1947 ईस्वी की इब्तदा में मौलाना आज़ाद की सरपरस्ती में साइंटिफिक मैन पावर कमेटी का क़याम अमल में आया और मुल्क के हरकियाती साइंसदान डॉक्टर शांति स्वरूप भटनागर को उसका सदर मुखर किया गया। इस कमेटी को इस बात का अंदाज़ा लगाना था कि साइंस और टेक्नोलॉजी की तहकीक के मैदान में 1947 ईस्वी से 1957 ईस्वी तक मुल्क को कितने टेक्निकल मैन पावर की ज़रूरत पेश आएगी और उसकी पाबजाई के लिए क्या तदाबीर इख्तियार की जानी चाहिए। इस कमेटी ने एक 5 साला मनसूबे की सिफारिश की और चंद तजावीज़ भी पेश किए। मौलाना को इस बात का एहसास शिद्दत के साथ था कि टेक्निकल एजुकेशन के बगैर मुल्क में सनती तरक्की नहीं हो सकती और माशी तरक्की की रफ्तार में इजाफे के लिए फ़नी तालीम में तौसी बेहद ज़रूरी है। मौलाना ने इन बातों का इजहार तालीम से मुतालिक अपनी बीशतर तकरीरों में किया है। उन्होंने 1951 ईस्वी में अपने खिताब में टेक्निकल एजुकेशन से मुतालिक इस तरह इजहार ख्याल किया था, कोट, वजारत तालीमात का जायज़ा हासिल करते ही पहला फ़ैसला जो मैंने किया वो ये था कि मुल्क में आला फ़नी तालीम के हुसूल के लिए सहूलतें फराहम की जाएँ ताकि ख़ुद हम अपनी अक्सर ज़रूरतों को पूरा कर सकें। हमारे नौजवानों की एक बड़ी तादाद आला तालीम के हुसूल के लिए जो मुल्क से बाहर जाती थी ख़ुद मुल्क में ये तालीम हासिल कर सकती है। मैं उस दिन का मुंतज़र था और अब भी हूँ जब हिंदुस्तान में फ़नी तालीम की सतह इतनी बुलंद हो जाए कि बाहर से लोग हिंदुस्तान इस गर्ज़ से आएंगे कि यहाँ आला साइंस और फ़नी तालीम और तरबियत हासिल करें, अनकोट। मौलाना आज़ाद अपने दौरे वजारत में राह की मुश्किलों, मालिया के फ़ुकदान, मौजू अशकार की कमी, साजो सामान और इमारतों की खिल्लत के बावजूद टेक्निकल एजुकेशन की तौसी के लिए जुटे रहे। टेक्निकल एजुकेशन के फ़रोग के मामले में वो हर किस्म की मदद के लिए तैयार रहते, चाहे वो बिल्डिंग की तौसी की शक्ल में हो या वो मशीनों के मंगवाने की शक्ल में हो। टेक्निकल एजुकेशन माहिर अता की भर्ती करने के मामले में उन्होंने कभी भी कोताही नहीं की। इस सिलसिले में वो मुकामी अरबाब इख्तदार को हर मुमकिन मदद किया करते थे और नई नस्ल की जहनी तरबियत सही तौर पर हो ताकि उन्हें अच्छे शहरी बनने का मौका मिल सके। वो ये जानते थे और इसका इजहार भी किया करते थे कि मुल्क में साइंसी लेकिन उसके तौसी काम 1949 ईस्वी से शुरू हुए।
पंडित नेहरू बहसियत वजीर आजम इसके सदर और मौलाना ने सीएसआईआर के लिए साइंस के इंफ्रास्ट्रक्चर की तरक्की को जो समत बख्शी थी वो लायक फीस बेरर शामिल रहते थे। कौम की तरक्की में साइंस के अहम रोल के बारे में मौलाना आजाद के ख्याल बिल्कुल वाजे थे। वो अपने मुल्क के साइंसी माहरीन को अखल तरीन खर्च पर सड़कों की देखभाल और देही इलाकों में सड़कों की तामीर और उन पर गाड़ियों के इस्तेमाल के मुताले के लिए एक तहकीकी इदारे की ज़रूरत महसूस की गई और उसकी तकमील के लिए सेंट्रल रोड रिसर्च इंस्टीट्यूट सीए भी इरशाद फरमाते हैं कि इसमें तकनीकी तालीम की फराहमी में बहुत बड़ी तरक्की हुई। ऑल इंडिया काउंसिल बराए टेक्निकल एजुकेशन और साइंटिफिक मैन पावर कमेटी की सिफारिशात को रूबे अमल लाते हुए यूनिवर्सिटियों और दीगर आला फनी इदारों को तालीम और तहकीक के लिए फराग दिलाना तौर पर ग्रांट मंजूर की गई। वो मजीद फरमाते हैं कि डेवलपमेंट प्रोग्राम के पहले मरहले में मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में 12 तकनीकी इदारों और लेबॉरेटरियों का क़याम अमल में लाया गया। इस तरह आज़ादी के इब्तदाई 5 साल में उनका क़याम हिंदुस्तान की सनअती तरक्की की तारीख में एक संग मील साबित हुआ। हमारे मुल्क की कौमी सनअतों के इर्तिखा और फ़रोग में साइंस और टेक्नोलॉजी को बरोएकार लाने की यह पहली बाकायदा और मनसूबाबंद कोशिश थी। जाने वाली तहकीकात में से चंद तहकीकात खुसूसी तौर पर मुल्की ज़रूरियात का अहाता करती थीं। दूसरे मुल्कों में इलेक्ट्रॉनिक्स के बराए नाम काम हुआ था। कलकत्ता यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स, नेशनल फिजिकल लेबॉरेटरी नई दिल्ली और टाटा इंस्टीट्यूट ऑफ फंडामेंटल रिसर्च मुंबई, मौजूदा मुंबई, वो इदारे थे जहाँ एहसास था कि ये तीन इदारे मुल्क के लिए दरकार इलेक्ट्रॉनिक्स की सहूलतों की फरहमी और ज़रूरियात की तकमील के लिए काफ़ी नहीं हो सकते। इसलिए एक ऐसे इदारे की ज़रूरत महसूस की गई जो इन तमाम उमूर की पाबजाई कर सके। संग बुनियाद मौलाना आज़ाद की मौजूदगी में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 21 सितंबर 1953 ईस्वी को रखा था। इस इदारे के क़याम से मुल्क में कौमी इदारों की तादाद 12 तक पहुँच चुकी थी। इलेक्ट्रॉनिक्स के शोबे में काफ़ी हद तक तरक्की कर ली थी। ये महसूस किया गया कि दुनिया में कोई सनत और साइंस का कोई शोबा ऐसा नहीं था जिसमें इलेक्ट्रॉनिक्स के आला से इस्तेफादा ना किया गया हो। इस की सनतों की कारकर्दगी को तरक्की देना, मुख्तलिफ पैदावारी अशिया की जाँच के लिए मेयारी इलेक्ट्रॉनिक्स आलात बनाना, ख़ास किस्म के रेडियाई सर्किट्स की तरक्की, मेडिकल प्रोफेशन के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स आलात की तरक्की और तैयारी, मवासलात राडार और दूसरे आलात के लिए तजुर्बात अमल में लाना, सौती आलात की तरक्की व तैयारी और इलेक्ट्रॉनिक्स को सना। जनाब पद्मनाथन भैया, प्रोफेसर वहाब साहब, जनाब मोहम्मद मुशाहिद सर, नजम सहर मैडम, मैं मशकूर हूँ कि मौलाना आज़ाद यूनिवर्सिटी ने इमामुल हिंद मौलाना अबुलकलाम आज़ाद के 122वें पैदाइश के मौके पर हम आपको मिल बैठने का मौका फराहम किया। मेरा मौजू है मौलाना आज़ाद और सेक्युलरिज्म। मौलाना आज़ाद और सेक्युलरिज्म। सरजमीन हिंद से अरसे दराज के बाद एक ऐसा शख्स पैदा होता है जो ज़माने का नफ्स शनास, इंसानियत का मुहाफिज, सेहतमंद फिक्र से मुजयन, अपनी ज़ात में एक अंजुमन जिसे एक आलम मौलाना अबुलकलाम आज़ाद के नाम से जानता है। आज़ाद का ताल्लुक़ उलमा व सुलहा के नुमाया ख़ानदान से था। यही वजह थी कि आज़ाद ने उलूम इस्लामी पर इस कदर कम उम्री में उबूर हासिल कर लिया था के तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। एक आलम को अपने कलम की सहर तराजी से दिलों और दिमाग को महसूर करने वाली इस शख्सियत से किसी ने उसके सरचश्मे इल्म की बाबत जानना चाहा तो खत के जवाब में लिखा, आप पूछते हैं कि मगरिब व मशरक के किन दारुल उलूम में इतना या आला तालीम हासिल की है। गुजारिश है कि अल्हम्दुलिल्लाह किसी में नहीं, अलबत्ता रब्बुल मगरिबैन और रब्बुल मशरिकैन की उस दरगाह से फैजियाब हुआ हूँ जिसने अपनी नस्बत कहा, खत जाअकुम मिनल्लाह नूरुन व किताबुम मुबीन याद बेहिल्लाहु मन इत्तबअ रिज़वानहु सुबुलस्सलाम व यखरुजुहु मिन ज़ुलुमातिन ला नूरि बिइज़्निही व यादिहिम इला सिरातिन मुस्तक़ीम। जब उस दरगाह इलाही के दरवाजे मुझ पर खुल गए तमाम कागज़ की सनदें देने वाले इंसानी दारुल उलूमों से बेनियाज हो गया हूँ। मौलाना आज़ाद जिनके पेश नज़र कलाम इलाही और उसकी तालीमात रही हैं, वो तालीमात
جو لسانی اور علاقائی دیواروں کو توڑتی ہوئی عالمی اخوت کا پیغام دیتی ہے, جو ذات پات رنگ و نسل کے امتیاز کو مٹاتی ہے, جو انسان اور انسانیت دوستی کی خواہاں ہے. یہی تعلیمات مولانا آزاد کے سیکولرزم کی اساس ہے. میں مولانا آزاد اور سیکولرزم پر اظہار خیال کی جسارت کر رہا ہوں. یہاں پر یہ اظہار بے جان نہ ہوگا اگر میں ان کے علمی و ادبی اقتصابات پر ایک طائرانہ نظر نہ ڈالوں. ابو کلام کی اہدافری شخصیت, جس نے بہت سے پرانے مسلمات رد کر کے خود اپنے لیے نئی شاہرائیں نکالی, اور جس کے عقیدے کی محکمین زندگی اور سیاست کے نازک ترین لمحات میں بھی سپر نہ ڈالی, اس ہمجہد شخصیت کے ادبی اقتصابات کی ایک طویل فہرست ہے. طب, نجوم, رمل, جفر, موسیقی میں تو دسترس حاصل تھی, ساتھ ہی انگریزی و فرانسیسی زبان و ادب پر بڑی حد تک عبور رکھتے تھے. دراصل سر سید کی تصانیف اور رجحانات کے علاوہ ان کے اپنے رسائی ذہن و فکر نے دنیا کا عالمی اور سیاسی انقلاب محسوس کیا, نئے علوم سے آشنا ہوئے اور یورپ کی زبانیں سیکھی. مولانا آزاد کے ذہن سازی میں دیگر عوامل کے ساتھ جن شخصیات نے اہم رول ادا کیا, ان میں سر سید احمد خان, رفقائے سر سید احمد خان, جمال الدین افغانی اور ان کے شاگرد رشید شیخ محمد عبدہو کا ذکر نہ کیا جائے تو بات مکمل نہ ہو. مولانا آزاد نے کم سنی میں شیخ جمال الدین افغانی کا زمانہ پایا تھا. شیخ جمال الدین افغانی, جس نے مسلم معاشرے کی مردہ رگوں میں زندگی کی لہر دوڑائی, مسلم ممالک کے مسائل کو باہم مربوط کر کے حل کرنے کی کوشش کی, علوم جدیدہ کی تعلیم کے حصول کو مقدم بنایا, ان کے خیالات سے ایران, ترکی, مصر اور دیگر اسلامی ممالک نے استفادہ کیا. گو ان کا مشن زندگی میں پورا نہ ہو سکا, لیکن اسلامی قومیت کا احساس ذہنوں میں استحکام پا چکا تھا, جس کو ان کے شاگرد رشید شیخ محمد عبدہو نے پروان چڑھایا. مولانا ابوالکلام آزاد محمد عبدہو سے بڑی حد تک متاثر نظر آتے ہیں. وہ محمد عبدہو کی بابت لکھتے ہیں, یہ میں یہاں سے بازو رکھتا ہوں وقت کی کمی کے پیش نظر, آگے سنیے. مختصراً, مولانا ابوالکلام آزاد نے اپنی رہنمائی کی مشعل اس آگ سے جلائی جو ان کے پیش رو روشن کر چکے تھے. حاضرین, یہی وہ عوامل ہیں جو مولانا آزاد کو فعال بناتے ہیں اور نکھارتے چلے جاتے ہیں. یہ کیسے ممکن ہے کہ مولانا, جو عالم و رنگ و بو کی بساط پر نظر جمائے قوموں کے حال و مستقبل کا تعین کر رہے تھے, وطن عزیز کے حالات سے بے خبر رہتے. 1904, یہ وہ سن عیسوی ہے جہاں مولانا ملکی و ملی مسائل میں دلچسپی لیتے دکھائی دیتے ہیں. آل انڈیا مسلم ایجوکیشن کانفرنس, تو کبھی مسلم پریس کانفرنس کے سالانہ جلسوں میں آزاد کی شرکت دکھائی دیتی ہے. 1 جون 1912, الہلال کا پہلا شمارہ ہی ان کے سیاسی نظم العین کا غماز ہے. اس کی بابت پنڈت نہرو کی رائے ہے جو میں نہیں پڑھتا ہوں. 1923 میں کانگریس کا ایک خاص اجلاس دہلی میں بلایا گیا تھا, جس کی صدارت مولانا آزاد نے کی تھی. اس وقت کانگریس میں صرف اندرون انتشار ہی نہیں بلکہ فرقہ پرست طاقت حکومت برطانیہ کی شے پر میدان میں اتر آئی تھی. مولانا آزاد نے اس اجلاس میں فرقہ واریت پر بھرپور وار ان الفاظ میں کیا, آج ہمیں ہندوستان میں کسی ہندو سنگھٹن کی ضرورت ہے نہ کسی مسلم سنگھٹن کی, ہمیں تو صرف ایک سنگھٹن کی ضرورت ہے اور وہ ہے انڈین نیشنل کانگریس. مولانا آزاد کا یہ بیان عین سیکولرزم پر مبنی تھا. سیکولرزم یہ اصطلاح اہل یورپ نے مذہب کے خلاف بطور احتجاج واضح کی, لیکن سیکولرزم کی کوئی تعریف نہیں ہے. مختلف ملکوں اور مختلف زبانوں میں اس کو الگ الگ انداز میں متعارف کرانے کی کوشش کی گئی ہے, جو اپنے معنی, مفہوم اور انتباہ کے اعتبار سے ایک دوسرے سے مختلف ہیں. جیسا کہ عرض کیا جا چکا ہے کہ سیکولرزم لا مذہبیت, ما بعد الطبیعات کی نفی اور دنیا پرستی کا ہم معنی ہے. اسلام اس مفہوم میں سیکولرزم کو رد کرتا ہے, فرقہ پرستی کی نفی کرتا ہے, تمام مذہب اور مذہبی گروہوں کے درمیان انصاف اور راستی کے برابر کے سلوک کو روا رکھتا ہے. روشن کتاب اس بات کی آگہی دیتی ہے کہ اللہ نے انسان کی تخلیق کی, سب سے پہلے آدم کو پیدا کیا اور اسی سے اس کا جوڑا بنایا, پھر بہت سے مرد عورت پیدا کیے. آدم کو اللہ نے خلافت و شرافت عطا کی, اس لحاظ سے تمام انسان برابر ہیں اور یکساں احترام کے مستحق ہیں. سورہ نساء کی یہ تفہیم کے بعد جو نکات سامنے آتے ہیں وہ اس طرح ہیں کہ اسلام وحدت آدم کا خائل ہے, اسلام انسان اور انسان کے درمیان مکمل مساوات کا خائل ہے, وہ عقیدے کی تکثیریت کا خائل ہے, دین میں جبر کا مخالف ہے,
और अकीदा इबादत और मजहबी आज़ादी का ख्वाह हैं, मजाहब का एहतराम और हिफाजत का अलमबरदार हैं। मौलाना आज़ाद ने इन्हीं नुकात पर अपने सेकुलरिज्म की असास रखी। अपने इस नज़रिए सेकुलरिज्म को लेकर मौलाना कलाम इलाही की रोशनी में हमारे जहनों में कुछ इस तरह से रसाई करते हैं। तहरीक खिलाफत से तकरीबन 10 साल पहले मैंने इस हकीकत को महसूस किया कि अगर हिंदुस्तान के मुसलमान अपने बेहतरीन शरई और इस्लामी फ़राइज़ अंजाम देना चाहते हैं तो बहसियत हिंदुस्तानी होने के नहीं, वो ये भी एक सच्ची हैसियत है, मगर सबसे पहले बाहैसियत मुसलमान होने के उनका फ़र्ज़ है कि अपने हिंदू भाइयों के साथ हो जाएं। मैं अपने सीने में वो दिल रखता हूं जिसकी हिदायत के लिए कोई शुआएं नहीं हो सकती जो फातिर समावात ने ना भेजी हों। मेरा अकीदा है कि हिंदुस्तान में हिंदुस्तान के मुसलमान अपने बेहतरीन फ़राइज अंजाम नहीं दे सकते जब तक वो अहकाम इस्लामिया के मातहत हिंदुस्तान के हिंदुओं से पूरी सच्चाई के साथ इत्तेहाद और इत्तेफ़ाक़ ना कर लें। मौलाना आज़ाद का सियासी और तारीखी शऊर बहुत पुख्ता था। वो इस बात को अच्छी तरह समझते थे कि यक कौमी हुकूमत का दौर जा चुका है, मुल्क का मुस्तकबिल अब मुश्तरका हुकूमत में मुज़मिर है और मुश्तरका हुकूमत के इस्तेहकाम के लिए ज़रूरी है कि अफराद कौम एक दूसरे के रख रखाव तारीख व तमद्दुन को सही तौर पर समझने की कोशिश करें। लिखते हैं, मुझे नहायत रंज होता है जब मैं देखता हूँ कि एक हिंदुस्तानी इंग्लिस्तान और अमेरिका की तारीख और लिटरेचर हिस करने की कोशिश करता है लेकिन वो उस मज़हब और जमात को जानने की बिल्कुल परवाह नहीं करता जो सदियों से उसके साए में मौजूद हैं। मुझे किस कदर हैरत हुई जब मैंने सर रविंद्रनाथ टैगोर का एक आर्टिकल फिलासफी ऑफ इंडियन हिस्ट्री जो मॉडर्न रिव्यू में निकला था उसमें वो इस बात की मिसाल देते हुए कि मज़हब के बड़े आदमी बजाय खुद माबूद बन गए हैं कृष्ण मसीह के साथ हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र करते हैं, यानी कृष्ण और मसीह की तरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मुसलमानों में माबूद की तरह परस्तिश किए जाते हैं। मैंने कहा कि हिंदुस्तान का अजीम शायर अमेरिका की सयाह से वापस आ रहा है लेकिन उसे उन लोगों का एक मशहूर अकीदा भी मालूम नहीं जो खुद उसके घर में बसते हैं। मुसलमानों के इतिहाद में जो इंसान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या किसी और इंसान को माबूद समझे वो मुसलमान ही बाकी नहीं रहता। मौलाना आज़ाद जिंदगी तमाम हिंदू मुसलमान इतिहाद के ख्वाहां रहे। वो इस गुरबत के अगर हर चीज़ दाव पर लगा देने को तैयार रहे। उनके ये तेवर मुलाहजा हो, आज अगर एक फरिश्ता आसमान की बदलियों से उतरे और दिल्ली के कुतुब मीनार पर खड़ा होकर ऐलान कर दे कि सौराज 24 घंटे के अंदर मिल सकता है बशर्ते कि हिंदुस्तान हिंदू मुस्लिम इतिहाद से दस्तबरदार हो जाए तो मैं सौराज से दस्तबरदार हो जाऊँगा, मगर इससे दस्तबरदार नहीं होगा क्योंकि स्वराज मिलने में ताखिर हुई तो ये हिंदुस्तान का नुकसान होगा लेकिन अगर हमारा इतिहाद जाता रहा तो ये आलम इंसानियत का नुकसान होगा। दरअसल अंग्रेजों ने मुसलमानों को समझाया कि हिंदू इस मुल्क में अपनी अक्सरियत से के बल पर उनको गुलाम बनाना चाहते हैं और हिंदुओं को समझाया कि अभी तक मुसलमानों के जहन से पितरम सुल्तानपुत का भूत नहीं उतरा है और वो दोबारा इस मुल्क पर अपना इख्तदार करना चाहते हैं। अंग्रेज़ों ने कुछ ऐसी पट्टी पढ़ाई कि दोनों जानिब ऐसे गाजी और वकील और योद्धा पैदा हो गए जिन्होंने आपस में लड़ना शुरू किया और अंग्रेज़ों को मजीद अपने ख़त्म जमाने का मौका मिल गया। मौलाना आज़ाद यह चाल खूब समझते थे। इस पस मंज़र में गांधी जी और मौलाना आज़ाद की सेकुलर सोच ने उसूल आज़ादी की तहरीक को एक्सेलरेट किया और आज़ादी के बाद भी सेकुलरिज्म को बरोए कार लाया। अर्ज किया जा चुका है कि हिंदुस्तान में सेकुलरिज्म लुगत और यूरोप की रिवायत के बरक्स मजहब की ज़िद दहरियत और लामजहबियत का हम मानी नहीं है बल्कि उसका एक मखसूस इस्तेला के तौर पर इख्तियार किया गया है जिसमें फ़र्द को पूरी मजहबी आज़ादी दी गई है जबकि रियासत का निज़ाम किसी मजहब का पाबंद नहीं होगा। ना रियासत किसी मजहब में मुदाखलत करेगी और ना किसी खास मजहब की तरफदार होगी बल्कि सेकुलरिज्म को हिंदी में पंथ निरपेक्ष के मफहूम में कबूल किया गया है। मौजूद हाजरीन, हिंदुस्तान के मखसूस पस मंज़र में इस मफहूम को जो दानिश्वरी की रिवायत मौलाना अबुलकलाम आज़ाद ने जो है तो दी थी उस पस मंज़र में डॉक्टर राधाकृष्णन दस्तूर सार असम्बली में कहते हैं, यहाँ सेकुलरिज्म को कदीम हिंदुस्तानी मजहबी रिवायत के मुताबिक मुतारिफ किया जाता है। ये साहिबान अकीदा लोगों के दरमियान दोस्ताना रवाबित बनाने की कोशिश करता है और इनफरादी खूबियों को इज्तमाही जहन के जेर नगी करने के बजाय एक को दूसरे से हम आंग करने की कोशिश करता है। जलसे में जलवा अफरोज़ ख्वातीन हज़रात, अस्सलाम अलैकुम। मेरे मकाले का महवर मौलाना आज़ाद का वो सतारती खुतबा है जो उन्होंने अरबी निसाब कमेटी 22 फरवरी 1947 को
लखनऊ काउंसिल हाउस में पेश किया था, जिसमें हिंदुस्तान के सरकर्दा उलमा और फजला मौजूद थे, उस कमेटी के वजूद में लाने का मकसद ये था कि आज मदारिस इस्लामिया में तालीम का क्या मियार है और उसमें किस किस्म की इस्लाह की ज़रूरत है। इस मौके पर जो मौलाना आज़ाद का खिताब हुआ था वो काफ़ी पुरमग़्ज़ था, जिससे उनकी जलालत इल्मी का सबूत मिलता है। उस खुतबे में मदारिस इस्लामिया के मुतालिक जो इरशादात हैं उसकी अहमियत व मानवियत आज भी वही है जो 1947 में थी। हाजरीन, मैं आपके सब्र का मजीद इम्तिहान नहीं लेना चाहता और अपने गुफ्तगु को मैं ये सदारती खुतबा तकरीबन 2 घंटे का था, इसको मैंने 15 मिनट में महदूद किया था, लेकिन वक्त की नज़ाकत को देखते हुए अब मैं सिर्फ जो मेन अहम पॉइंट्स थे और नुकात थे, बिला किसी कोट अनकोट जिन जिन मसले और इश्यूज को उन्होंने ने फहम किया उसको मैं सिर्फ पॉइंट वाइज मैं पेश करूंगा और उसको हल करने के लिए जो उन्होंने तजावीज़ पेश किए उसको सिर्फ मैं नुकात में पेश करूंगा। और मैं ये उम्मीद करता हूं कि इतनी लंबी गुफ्तगु के बाद हमारे जहनों में मौलाना आज़ाद के जो तालीमी अफकार व ख्यालात थे वो हमारे जहनों में होंगे, इसलिए मज़ीद उसमें तफसील में जाने की कोई गुंजाइश नहीं है। दीनी मदारिस के तल्लुक से जो मौलाना आज़ाद के जो दिमाग में जो बात जो घूमती थी उसमें मैंने जो उसको कलमबंद करने की कोशिश की है उसमें 5 मसाइल थे। पहला मसला था फलसफा कदीमा का, दूसरा मसला था सर्फ नौ यानी कि ग्रामर अरबी व फारसी, तीसरा था कदीम निसाब तालीम की और चौथा तरीक़ तदरीस और 5वां मुश्किल ज़बान बयान की। मौलाना आज़ाद ये चाहते थे कि मौजूदा दौर के मुताबिक हमारे जो जामियात में फ़लसफ़ा जो पढ़ाए जाते हैं वो नए फ़लसफ़े हों, ज़माने कदीम के फ़लसफ़े को न दोहराया जाए। इसीलिए उन्होंने अपनी बात में एक जगह कह रहे हैं कोट, इस बारे में मेरा दिल ज़ख्मी है, ये मामला तो ऐसा था कि आज से 100 बरस पहले ही हमने उस चीज़ को महसूस किया होता और इस हकीकत को तस्लीम किया होता कि अब दुनिया कहां से कहां आ गई है। अपने मदरसों में जिन चीज़ों को हम माकूलात के नाम से पढ़ा रहे हैं वो वही चीज़ें हैं जिन चीज़ों से दुनिया का दिमागी कारवां 200 बरस पहले गुजर चुका है। आज उनकी दुनिया में कोई जगह नहीं है। मकसद ये है कि उन उलूम की ऐसी तनकी हो कि तलबा को आगे बढ़ने में रुकावट ना हो और मदारिस इस्लामिया के तलबा उलूम दीनिया के साथ साथ असरी उलूम में भी महारत रखें और ज़माने के कदम में कदम मिलाकर चलें। सर्फ नहों के तल्लुक से फरमाते हैं कि सर्फ नहों की ईजाद अरबी जबान सीखने की गरज से होता, उसके ज़रिए इस्लामी उलूम तक बेहतर रसाई हो। इसकी अहमियत व इफादियत से किसी को इनकार नहीं, लेकिन मकसूद नहीं था, मकसद ये था कि अरबी ज़बान सीख कर उलूम इस्लामिया की तहसील करें, लेकिन ये चीज़ नदारद है। तलबा कवायद के पेच व खम में उलझ कर रह जाते हैं और एक तवील अरसा ग्रामर सीखने के बाद भी अरबी के चंद जुमले सही लिखने या बोलने की सलाहियत पैदा नहीं होती, माना वो मतालिब से काफ़ी दूर होते हैं। यहाँ पर हमें पता लगाना होगा कि हमसे यहाँ पर कहाँ कहाँ गलतियाँ सरजद हुई जिससे खातिर खा नतीजा बरामद नहीं हो रहा है। मौलाना आज़ाद फरमाते हैं अंडर कोट, वो सही नहीं है जो काम थोड़े वक्त में किया जाता है, उस काम को हम ज़्यादा वक्त में कर रहे हैं और बेहतर नतीजा नहीं निकल रहा है तो कोई फ़ायदा नहीं। कदीम निसाब तालीम के तल्लुक से जायज़ा लेते हुए फरमाते हैं, आपने कभी इसकी कोशिश नहीं की कि आप अपने मदरसों को ज़माना की चाल के साथ जोड़ सकें। ज़माना चलता रहा और तरक्की पर पहुंच गया वो, और आप वहीं रहे जहां थे। नतीजे ये हुआ कि आपकी तालीम को ज़माने की मांगों से कोई रिश्ता नहीं रहा और ज़माने ने आपको निकम्मा
आपको निकम्मा समझकर फैसला कर दिया। तरीक़े तदरीस उस वक्त जो तरीक़े तदरीस रायज था उससे वो मुत्तफिक नहीं थे, वो ये चाहते थे कि जो मदारिस में किताबों के तरीके से पढ़ाई जा रही है वो जगह इमला का तरीका होना चाहिए। इमला का आज बहुत ही थी महदूद माने में इस्तेमाल होता है, अनकोट वो फरमाते हैं। इमला के माना ठीक वही हैं जिसे आज आप किसी कॉलेज में चले जाएं, वहाँ प्रोफेसर जिस तरीके पर तकरीर करता है, लेक्चर देता है, ठीक इसी माने में इमला है। मुश्किल जबान के तअल्लुक से मौलाना आज़ाद बहुत ही सख्त नाला नज़र आते थे जो दाखिले निसाब कर ली गई थी, और उसकी इबारतें सख्त और पेचीदा थीं और तलबा की परेशानियों का बाइस बनती थीं। एक जगह फरमाते हैं, इसमें शक नहीं कि एक तालिब इल्म के लिए ये तो बहुत ज़रूरी है कि वो किसी किताब को पढ़े और उसकी इबारत को समझे और मुबाहिस में काबू लाए, अपने अंदर सलाहियत पैदा करे, लेकिन उसके लिए आप बहुत से तरीके अख्तियार कर सकते हैं। इसकी क्या ज़रूरत है कि तमाम उलूम फ़नून की जो किताबें आप दें उनकी तमाम किताबों को आप इसी तरीके पर गारत करें और दिमागी कुव्वत का बड़ा हिस्सा असली इल्म को हासिल न कर सके बल्कि वो बेकार की बहस में खर्च हो जाए। ऐसे ही मुश्किल का जिक्र करते हुए फरमाते हैं, दूसरा बोझ ये है कि वो किताबें और वो रसायल उस ढंग पर लिखे गए हैं कि फ़न तालीम के लिहाज से जो सहल आसान और समोया हुआ ढंग होना चाहिए उस ढंग पर वो नहीं लिखे गए। दीनी मदारिस के इस्लाह के लिए उन्होंने दो अहम तजावीज पेश किए, एक तो मादरी जबान जरिए तालीम होनी चाहिए और दूसरी बात दीनी वो असरी तालीम का इम्तिजाज होना चाहिए। अब मैं इसी के साथ अपनी बात को ख़त्म करता हूँ क्योंकि वक्त जो है बहुत ही कम है और मैंने महदूद वक्त में अपनी बात को आप तक पहुँचाने की कोशिश की। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा हाफ़िज़।